हेलो वीवर्स, हाउ आर यू? टूनी टीवी विद यू। कैसे हैं? सब ठीक होंगे इंशाल्लाह। तो देखते रहिए टूनी टीवी को, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। आज सुबह 5 बजे, अभी 5 बज रहे हैं सुबह के। ये मौसम देखिए ऊपर। काफ़ी घटा छाई हुई है। देखिए बादलों का कितना ज़बरदस्ती बेहतरीन। अल्लाह। सूरज क्योंकि निकल रहा है साथ साथ, तो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा सुर्खी भी आ रही है बादल में। और ऊपर देखेंगे कुछ इस तरह के हैं। ये शाहकोट का व्यू है, देख सकते हैं। ये देखिए बारिश भी हो रही है थोड़ी थोड़ी, बहुत ज़्यादा बारिश नहीं है लेकिन हो रही है। ये देखिए बादल बहुत ज़्यादा बने हुए हैं। अल्लाह अकबर। ये देखिए शाहकोट का मतलब आबरालूद है। ये देखें ये देखें बारिश की वजह से वो सड़क गीली हो रही नज़र आ रही होगी। ये सांगला रोड है। ऊपर से ये शाहकोट की पहाड़ी, जहाँ पे ये बाबा 9 लाख हज़ारी ने
शेर और बकरी के बच्चे को, बकरी और बकरे के बच्चों को इकट्ठा पानी पिलाया था। वो निशान अभी तक इस टीले पे मौजूद है। ये बाकी पहाड़ी तो ख़त्म हो गई ऑलमोस्ट, तो ये छोटा सा एक टुकड़ा जो बाकी है। तो मेरा कैमरा मज़ीद फोकस नहीं कर पा रहा। यहाँ से ये दरबार बाबा 9 लाख हज़ारी, ये अभी एक जगह सेंटर में नज़र आ रहा है। ये एक और दरबार है। वहाँ दूर एक बड़ा खंभा है, उसके पास एक मीनार नज़र आ रहा है। ये शाहकोट की जामिया मस्जिद खजूर वाली, उसका मीनार है। ये मुख्तलिफ टावर लगे हुए हैं टेलीफोन के। ये देखिए शाहकोट में माशाल्लाह ग्रीनरी भी काफ़ी नज़र आ रही है। ये बिस्मिल्लाह गुलशन कॉलोनी में एक मस्जिद है, उसका मीनार है। देखिए सुबह का व्यू। ये सामने जो मस्जिद नज़र आ रही है, ये वाला मीनार, ये अब्दुल्ला गार्डन की मस्जिद है। ये सामने सूरज, सुभान अल्लाह। इस तरफ थोड़ा लाइट का मसला हो रहा है। इधर बादल होने की वजह से कह रहे यहाँ इस तरफ देखें बहुत ज़्यादा बादल छाए हैं। दोस्तों, ये देखें सुबह का ये
कितना ज़बरदस्त नज़ारा है। ये मेरे पीछे सूरज तलू होता हुआ है। अर्ली मॉर्निंग बारिश भी हो रही है, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन हो रही है। और क्लाइमेट वेरी प्लेजेंट। तो मैंने सोचा कि आपके लिए एक ज़बरदस्त सा क्लिप बना दूं। तो देखते रहिए मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए। अल्लाह हाफिज़।